बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में खुशामदीद कहती हूँ। आज शो का आगाज़ इस मैसेज के साथ करना चाहूँगी कि ज़िंदगी में कभी भी ख़ुद को एवरेज चीज़ों के लिए सेट मत करें। मतलब आपको लगता है कि आप कुछ डिज़र्व करते हैं और आपको उससे कम मिला हुआ है, सो कभी भी उस पर इक्तफ़ा नहीं करना। ऑब्वियसली इट्स अ काइंड ऑफ एक्सपीरियंस जिससे आप गुज़र रहे हैं, लेकिन इससे आगे और भी मंजिलें और ख़ूबसूरती है। सो कभी भी ज़िंदगी में ख़ुद को बाउंड नहीं करते कि मतलब एट टाइम्स हम खुद पर कुछ अपनी तरफ से ही लिमिटेशंस और बाउंड्रीज़ जो हैं वो लगा लेते हैं कि बस ठीक है, इतना हो गया, इतना काफ़ी है। नो, आगे जहान बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए ज़िंदगी में कभी भी ख़ुद को एवरेज चीज़ों के लिए सेटल डाउन मत करें, बल्कि खूब से खूब तर की तलाश में आगे बढ़ते जाएं और ऑब्वियसली उसके लिए मेहनत करना भी लाजिम होता है। विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव अहेड। और आज शहर लाहौर का मौसम कैसा है? बहुत से लोग इस हवाले से बेताब होते हैं कि जी आने वाले दिनों में मौसम कैसा रहेगा, अभी मौसम कैसा है। सो आइए अपने नुमाइंदे से जानते हैं। नुमाइंदा अहमद इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अहमद, बताइएगा कैसा रहेगा शहर लाहौर का मौसम आज और आने वाले दिनों में? जी बिल्कुल, महकमा मौसमियात ने मुल्क भर में जो है वो बारिशों की पेशेनगोई की थी। कहा गया था कि 9-10 फरवरी को जो है मुल्क भर के बिलाई इलाकों में और पंजाब में जो है वो बारिश और ज़ालाबारी का भी इम्कान है। इस वक्त मैं लाहौर का मौसम आपको बताता चलूँ तो लाहौर में सुबह से ही गहरे बादल हैं, बादलों के साथ जो है वो हवा चल रही है, जिसने सर्दी की शिद्दत में जो है वो इजाफा कर दिया। इसके साथ साथ ये कहा जा रहा है कि पंजाब में जो है वो बारिश बरसाने वाला सिस्टम जो है दाखिल हो चुका है। पूरे पंजाब भर में लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, ये तमाम वो इलाके हैं जहाँ पर बारिश और ज़ालाबारी की पेशेनगोई की गई है। इसके साथ साथ जो है मोटरवे पुलिस का भी ये कहना है कि शहरी जो है वो बारिश के दौरान गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें और गाड़ी की जो हद रफ्तार है कम रखी जाए। इसके साथ जो है बिलाई इलाकों में भी बर्फबारी की पेशेनगोई गई है, जिसके बाद जो है वो सर्दी। थैंक यू सो मच अहमद, आपने हमें मौसम का हवाल बताया। तो ये अच्छी खबर है कि आने वाले दिनों में बारिश भी हो सकती है और येस, नॉर्दर्न एरियाज़ में बर्फ़बारी का भी इम्कान है। अच्छा, अभी हम शो में आगे बढ़ेंगे और PSL 8 की बात करेंगे, टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। सो PSL 8 को लेकर तैयारियां जो हैं वो ज़ोरों शोर से जारी हैं, बट हर साल एक सवाल सबके माइंड में बहुत ज़्यादा होता है कि इस साल PSL का जो ऑफिशियल सॉन्ग है वो कौन गाएगा। तो इस साल 3 नाम सामने आ चुके हैं। एक पसूरी गाने से हिट होने वाली शैगुल, वो इसका ऑफिशियल गाना गाएंगी। इसके साथ साथ आसिम अजहर, जो कि यंगस्टर्स के बहुत ही ज़्यादा फेवरेट हैं, वो हमें ऑफिशियल सॉन्ग गाते नज़र आएंगे। और सबसे बढ़कर मीशा शफ़ी के भाई फारिस शफ़ी, वो भी PSL 8 का ऑफिशियल सॉन्ग जो है वो गाएंगे। तो जनाब, ये 3 नाम अभी सामने आए हैं। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे। सिद्धार्थ और कियारा की शादी। भारतीय अदाकार सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा एडवानी शादी के बंधन में बन चुके हैं और अभी आप देख लें किस कदर खूबसूरत तस्वीर हैं जो सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर अदाकार की जानिब से शेयर की गई। और मज़े की बात यह है कि हम अक्सर इंडियन मूवीज़ में एक महल बहुत ज़बरदस्त किस्म का देखते हैं। राजस्थान के एक शहर में ये महल वाक़ है और शहर का नाम बेसिकली है जैसलमेर और इसकी आलीशान हवेली सूर्यागढ़ पैलेस में ये शादी की तकरीब हुई। और सबसे मज़े का जो कैप्शन दिया गया वो ये था अदाकार की जानिब से कि नाउ वी आर ऑफिशियली बुक्ड, और अब जो बुकिंग है वो मुकम्मल हो चुकी है। सो इस किस्म का जो कैप्शन था वो लोगों को बड़ा अट्रैक्ट कर रहा था। बट बहरहाल दोनों बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। और एक और चीज़, मैंने कुछ अरसे से कुछ एक्ट्रेसेस में और इवन जो इंडियन ब्राइड्स हैं उनमें हम देखें तो बहुत ही न्यूड सा मेकअप और बहुत ही सटल कलर्स के जो लहंगाज हैं वो पहने जाते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी लुक दे रहे हैं। और अगर आपको याद हो तो इसका आगाज़ जो था वो अनुष्का शर्मा ने इसका इनिशिएटिव लिया था और उसके बाद हमने आलिया भट्ट को देखा और मुख्तलिफ एक्ट्रेसेस को कि बड़े ही न्यूड मेकअप के साथ बहुत ही अच्छी ड्रेसिंग करके और सिंपल सी, मतलब सिंपल इन अ वे के कलर्स जो थे वो बहुत कूल थे और डल कलर्स, कूल कलर्स के साथ जो ब्राइडल ड्रेस था उसमें शादी की तस्वीर हम तक पहुँची। सो ये भी बहुत ही खूबसूरत है, पिंकिश टोन है, अच्छी लग रही है। अच्छा, इसी के साथ अभी हम मज़ीद शो में आगे बढ़ेंगे, अपनी थर्ड टॉप स्टोरी की तरफ आएंगे। तो 2 रोज़ पहले का तकरीबन ये वाक़या है कराची का इलाका PIB कॉलोनी। यहाँ पर एक ड्रामे की शूटिंग हो रही थी जिसमें हिरा मानी थी, कुछ मज़ीद एक्टर्स और एक्ट्रेसेस थे, इनके हस्बैंड मानी भी थे और हिदायतकार नबील कुरैशी भी थे।
अच्छा, जो वहाँ पर इन नेबर्स थे उस जगह पर, जो इर्द गिर्द के आस पड़ोस में जो लोग थे उनके और जो शूटिंग का मामला था इनके दरमियान झगड़ा हुआ। बहरहाल मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जो कुछ हमारे सामने चीज़ें आई उसमें ये था कि कुछ लोगों ने अटैक किया और सामान वगैरह भी लूटा। असल चीज़ क्या है, रियलिटी, वो तो मज़ीद इन्वेस्टिगेशन के बाद ही सामने आएगी। 6 अफराद जो हैं वो जो नेबर्स थे उनमें से गिरफ़्तार कर लिए गए, लेकिन मामला परवान कहाँ से चढ़ा। सो ये मामला यहाँ से स्टार्ट हुआ कि नॉर्मली जब शूटिंग्स वगैरह होती हैं तो आस पड़ोस के लोगों को कोई प्रॉब्लम होती है, और स्पेशली जब रात का टाइम हो तो शोर वगैरह और इस तरह से। सो अहले इलाका की जानिब से, अहले मोहल्ला की जानिब से ये शिकायत बार बार की जा रही थी कि भाई हमारी नींद बहुत ख़राब होती है। लेकिन जब इस पर कोई उस तरह से सुनवाई नहीं हुई और किसी ने कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दिया, सो अहले मोहल्ला जो थे वो शूटिंग की जगह पर पहुँच गए और फिर जो था ये झगड़ा जो था वो हमने देखा, जिसके बाद जो मामला थे वो काफ़ी ज़्यादा संगीन हो गए और फिर मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स ने भी इस खबर को कवर किया। सो जनाब, ये तो थी हमारी टॉप स्टोरीज। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। गुड मॉर्निंग। ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुश आमदीद कहेंगे। और बदलते मौसम के साथ 2-3 शिकायत हैं जो हर बंदा करता हमें दिखाई देगा। किसी को बुखार होगा, किसी को नज़ला, किसी को खांसी होगी, ड्राई कफ़ की हम बहुत ज़्यादा शिकायत अक्सर सुनते रहते हैं। और आजकल भी ऑब्वियसली हम विंटर सीज़न से समर्स की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं, मौसम तब्दील हो रहा है और जो केसेस हैं नज़ला, ज़ुकाम के, खांसी के, वो हम ज़्यादा देख रहे हैं। और मैं ख़ुद भी इसका शिकार अभी भी हूँ और पिछले दिनों तो ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई थी। तो हर बंदा जो है आजकल ये शिकायत करता नज़र आता है। सो इससे बचना कैसे है, और बदलते मौसम में ये तीनों चीज़ें हमें इतना मुतासर क्यों कर जाती हैं, रेमेडीज़ क्या हो सकती हैं, और जो वायरल फ्लू है कितने दिन तक सस्टेन करता है। वी आर हैविंग इन आवर शो पल्मोनोलॉजिस्ट डॉक्टर अब्दुल रहमान। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच एंड गुड मॉर्निंग। सो सबसे पहले यही सवाल कि फ़्लू की असल वजह क्या है, और स्पेशली जब मौसम तब्दील हो रहा है तो केसेस में इजाफा क्यों होता है? ये फ्लू की असल वजह वो फ्लू वायरसेस हैं। ज़्यादातर जो आपके वायरसेस मौजूद होते हैं हमेशा ही हर मौसम में ही मौजूद होते हैं, लेकिन सर्दियों में ये ज़्यादा प्रेवलेंट होता है, ज़्यादा लोगों को मुतासर करता है। उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। एक तो वजूहात आपकी अपनी हैं, सर्दियों में जब टेम्परेचर ड्रॉप कर जाता है तो आपकी अपनी जो क़ुव्वत मुदाफ़अत है, यानी कि जरासीम से लड़ने की जो मुख्तलिफ तरीक़े हैं आपकी बॉडी में, वो मुतासर हो जाते हैं। उसकी भी मुख्तलिफ साइंटिफिक वजूहात हैं जो शायद डिटेल्स में इतने हमें शायद जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वर्ल्ड ओवर ही सर्दियों में जब टेम्परेचर ड्रॉप करता है तो लोगों की क़ुव्वत मुदाफ़अत कम हो जाती है। फिर कुछ जरासीम या जो वायरसेस हैं जो ये करते हैं वो भी कोल्ड एनवायरनमेंट या ड्राई एनवायरनमेंट में ज़्यादा पनपते हैं, ज़्यादा मल्टीप्लाई करते हैं और अपनी स्ट्रेन्स या अपनी जो किस्म है उसको भी बदल लेते हैं। तो ज़्यादा चांसेस इसी वजह से सर्दियों में होते हैं कि आप इन्फेक्ट हो जाएं या आप बीमार हो जाएं। तो ये कुछ वजूहात हैं। इसके अलावा और छोटी मोटी और भी वजूहात हैं, लेकिन वो शायद पाकिस्तान में इतनी नहीं, वो बाहर के ममालिक में ज़्यादा हैं कि वो सर्दियों में चूँकि लोग ज़्यादा वो इंडोर्स हो जाते हैं और वो ओवर क्राउडिंग है, वो एक से दूसरे को लगने की जो है वो ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसको कहते हैं चांस बढ़ जाता है। लेकिन मेन वजह वही है जो मैंने आपको शुरू में बताई है। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, एक तो ये चीज़ हो गई नज़ला की, और बहुत से लोग, बिकॉज़ हम देख रहे हैं डेंगू के भी बहुत ज़्यादा केसेस हैं, कोविड एक तरफ है, फिर ये सीज़नल चेंजेस की वजह से जो बीमारियां हैं वो एक तरफ हैं। अच्छा, जब हम डेंगू की बात करते हैं, जब हम कोविड की बात करते हैं, या सीज़नल जब वेदर बदल रहा है तो उस टाइम पर जो बीमारियाँ आती हैं, अटैक करती हैं, उसमें बुखार बहुत ज़्यादा कॉमन है। अब हम किस तरह से डिफ्रेंशिएट करें कि अच्छा ये डेंगू बुखार है, अच्छा ये दूसरा कोविड वाला है, या ये अभी सीज़नल चेंज की वजह से बुखार हुआ है। सो उसको हम किस तरह से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं? और क्योंकि हम सीज़नल चेंजेस के इफ़ेक्ट्स का जिक्र कर रहे हैं, या तो उसकी वजह से जो बुखार होगा, मतलब मौसमी तब्दीली की वजह से, सो वो कितने दिन तक सस्टेन करेगा? व्हाट डू यू थिंक? अच्छा, एक तो ये कि डिफ्रेंशिएट करने का जो आपने पूछा है, देखिए एक चीज़ तो समझ लेनी चाहिए कि सीज़नल चेंज से दो तरह से हम उसको देख सकते हैं ना। सीज़नल चेंज से अगर बुखार हो रहा है तो वो या तो वायरसेस करेंगे या बैक्टीरिया करेंगे। अमूमी तौर पर उसमें वायरस ही रोल प्ले करते हैं, लेकिन शुरुआत ऐसे होती है कि पहले वायरस आता है और वो आपको प्रॉब्लम करता है, बाद में बैक्टीरिया भी आ जाते हैं तो वो आगे प्रोग्रेस कर जाता है। तो उसमें जो सीज़नल चेंज है, जो हमारी बुखार होता है, वो बेसिकली मौसम की वजह से नहीं हो रहा बजाते ख़ुद, या सीज़न की वजह से डायरेक्टली नहीं हो रहा। वो उसी जैसे शुरू में मैंने कहा है ना, वो सीज़न चेंज या
टेम्परेचर ड्रॉप की वजह से जो वायरस को चांस मिलता है आप पर हमला करने का, या जो आपकी अपनी बॉडी का अपना क़ुव्वत मुदाफ़अत कम हो जाता है, उसी ही वजह से वो आप इन्फेक्ट हो जाते हैं, उसी वजह से आपको बुखार हो रहा होता है। अच्छा, दूसरा इसमें एक चीज़ और भी इंपॉर्टेंट है कि जिन लोगों को पहले से दमा है, जिसको हम आम तौर से यहाँ पे पाकिस्तान में एलर्जी की शिकायत बोलते हैं कि इसको एलर्जी है, तो उन लोगों को सीज़न चेंज में अमूमन ज़्यादा चांस होता है कि वायरस से वो मुतासर हो जाएंगे या इवन बैक्टीरिया से मुतासर हो जाएंगे। तो वो तो एक सेपरेट कैटेगरी आ जाती है उन लोगों की जो कि वैसे ही ज़्यादा क्या कहते हैं प्रोन है, या ज़्यादा उनमें चांस है कि उनमें होगा, क्योंकि उनको पहले से ही एक डिजीज़ उनमें ऑलरेडी मौजूद है। दमे के अलावा भी और जो दूसरी सांस की बीमारी, कोमॉर्बिड कंडीशंस हैं, किसी ना किसी बीमारी की वजह से उनकी हेल्थ ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज्ड है, तो वो उनमें ज़्यादा वैसे ही ज़्यादा चांस होता है कि सीज़न चेंज उनको ज़्यादा इफेक्ट कर लेगी। बिकॉज ऑफ द इम्यूनिटी का स्ट्रॉन्ग ना होना इज़ वन ऑफ द रीज़न कि आप पर ये चीज़ें ज़्यादा जल्दी अटैक करती हैं। बिल्कुल वन ऑफ द रीजंस है। जो लोग पहले से इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ हैं किसी डिजीज़ की वजह से या कुछ मेडिसिन लेने की वजह से, उनको भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। बल्कि एक चीज़ का मैं जिक्र यहाँ ज़रूर करूँगा, इवन हार्ट के जो पेशेंट्स हैं उनमें भी ज़्यादा चांस हो जाता है कि वो वायरस कैच करें। दूसरा ये कि सांस की प्रॉब्लम भी उनमें सर्दियों में इस वजह से भी ज़्यादा होती है कि गर्मियों में वैसे भी आपका पसीना या उस तरह से पानी निकलता रहता है आपकी बॉडी से, तो वाटर रिटेंशन भी ज़्यादा हो जाती है। यानी कि आप उस तरह से ना आपकी मूवमेंट इतनी है या आपका उतना से, आप समझ रही हैं मैं क्या कह रहा हूँ, पसीना बॉडी में जो फ्लूइड है वो रह रहे हैं अंदर, रिटेन कर रहे हैं, तो उस वजह से भी सांस, बॉडी के टॉक्सिन्स हैं असल में वो थ्रू स्वेटिंग वगैरह निकल जाते हैं, जो है वो निकल जाता है, तो वो अंदर रिटेन करेगा, जिसकी वजह से ये चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा खराब कंट्रीब्यूट करती हैं उसके सांस की प्रॉब्लम। अच्छा, ये जब हम वायरल फ्लू की बात कर रहे हैं, क्योंकि आजकल हम वायरल फ्लू या सीजनल फ्लू कह लें, ये कितने दिन तक सस्टेन करता है? बिकॉज मैं हमेशा से अपने बड़ों से ये सुना है कि, लेकिन मैं इस चीज़ से वैसे अग्री नहीं करती कि अगर फ्लू है तो वो दवाई ले लेंगे तो 7 डेज़ में ठीक होगा, दवाई नहीं लेंगे तो 7 दिन में ठीक होगा। यानी ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये अपने बड़ों से तो मैंने सुना हुआ है, लेकिन मैं इससे अग्री नहीं करती। मुझे लगता है देयर कम्स अ टाइम जब आपका फ्लू बिल्कुल ठीक नहीं हो रहा तो फिर आपको मेडिसिन लेनी पड़ती है। जी जी, उसमें ये होता है जैसे मैंने पिछली दफ़ा कहा है ना कि शुरुआत तो आपकी वायरस से होती है। तो वायरस यूजली जो वायरल इलनेस है ना वो सेल्फ लिमिटेड होती है, यानी कि जैसे आपने शुरू में कहा है ना कि 7 to 14 डेज़ में वो खुद से भी ठीक हो जाती है। लेकिन होता ये है असल में कि वो स्टार्ट वायरस होता है, फिर बाद में बैक्टीरिया आ जाता है। तो अगर बैक्टीरिया आ गया है ना तो वो फिर आपको उसमें मेडिसिन लेनी ही पड़ेगी। दूसरा, वो लोग हैं जो कि एस्थमेटिक्स हैं, जिनको दमा है या कोई और सांस की बीमारी है, उनको जब आपकी फ्लू होता है या कोई इन्फेक्शन होती है तो उनका इन्फेक्शन चला भी जाए ना तो उनकी खांसी या वो बाकी चीज़ें इतनी जल्दी नहीं जाती हैं, क्योंकि वायरस चला जाता है लेकिन वो पीछे से इन्फ्लेमेशन या सोजिश छोड़ जाता है। तो वो जो पोस्ट इन्फेक्टिव या इन्फेक्शन के बाद जो सोजिश है ना वो भी उनको तंग करती रहती है, उससे भी खांसी आती रहती है, तो उसको फिर ट्रीट करना पड़ता है, यानी आपको सोजिश को ट्रीट करना पड़ता है। तो दो चीज़ें होगी, एक तो ये कि वायरस के बाद ऊपर से बैक्टीरिया अटैक कर देता है बाद में, और दूसरा ये कि जिन लोगों को पहले से एलर्जी या दमा या कुछ और शिकायत पहले से, उनकी इन्फेक्शन चले जाने के बाद भी इन्फ्लेमेशन या सोजिश रह जाती है जिसको आपको ट्रीट करना पड़ता है। बिल्कुल ठीक हो गया। तो फ्लू जो है वो 7 to 14 डेज तक रहेगा। जो कॉफिंग है जो बदलते मौसम के साथ, वो कितने दिन तक रहती है? इसी तरह बुखार जो है वो कितने, जो मौसम की तब्दीली की वजह से बीमारियां होती हैं, ये कितने दिन तक? आपने देखा होगा जब वायरल इलनेस होती है तो एक तो ये कि उसमें आपको तेज़ बुखार होता है और वो शुरू में थोड़े दिन, ज़्यादा दिन अमूमन नहीं रहता। जो बाकी चीज़ें हैं ना, नज़ला या खांसी वगैरह, वो आगे ज़रा प्रोलॉन्ग कर जाता है। तो वायरल इलनेस जो बजाते खुद जो वायरस है ना वो सेल्फ लिमिटेड है, यानी कि वायरस जो खुद कर रहा है ना काम, वो उसने 7 to 14 डेज़ मैक्सिमम, मुख्तलिफ हैं इसमें वायरसेस, उसकी मुख्तलिफ इंक्यूबेशन पीरियड्स या इन्फेक्टिविटी टाइम है, लेकिन जो सिम्टम्स हैं ना वो आगे भी चलते हैं। ये बात समझना ज़रूरी है कि वायरस अपना काम कर गया है, वो अगर आपकी बॉडी से निकल भी गया है तो उसके बाद भी आपको अलामात आती रह सकती हैं। वो होंगी इन्फ्लेमेशन या सोजिश की वजह से, या फिर हो सकती हैं अगर बैक्टीरिया भी साथ हमलावर हो गया है। तो ये चीज़ उसमें, ये आप जब डिपेंड करता है पेशेंट पे, उसको चेक करना पड़ता है, कई दफ़ा देखना पड़ता है, तो फिर समझ आती है जाके कि क्यों उसको हो रहा है या क्यों अच्छा, प्रोलॉन्ग ये हो जो रहा दो है। चीज़ें हैं, एक तो ड्राई कॉफ हो गई, एक दूसरी खांसी होती है, तो उसको हम किस तरह से इंडिविजुअली ट्रीट करें? अगर किसी को ड्राई कॉफ है तो उसको क्या करना है, और जो किसी दूसरे को दूसरी जिसमें बलगम साथ आती है, रेशा जम जाता है, उसमें क्या करना है? उसमें आपने देखना है कि वजह क्या है। सबसे पहले तो ये देखना है कि उसकी ड्राई कफ की वजह क्या है, या जो बलगमी खांसी जो आप कह रही हैं कि इसमें बलगम या रेशा निकलता है, उसकी वजह क्या है। तो जैसे अगर रेशा बाहर निकल रहा है तो अमूमी वजह जो है आपकी, अगर उसको थोड़े अरसे में ये हुआ है तो अमूमी वजह ये कि चेस्ट में इन्फेक्शन, यानी लंग्स की इन्फेक्शन होगी, उसमें लंग्स की नालियों की इन्फेक्शन भी हो सकती है, निमोनिया भी हो सकता है, या दूसरे जो लंग्स की इन्फेक्शन अमूमन,
या फिर दूसरी वजह रेशे वाली खांसी की, ऐसे पेशेंट्स हैं जो सिगरेट नोशी करते हैं, उनको सांस की पहले से बीमारी है, तो उनको अमूमन जो है रेशे वाली ही खांसी आती है, चाहे उनको जो है वो वायरस से प्रॉब्लम हुआ है या बैक्टीरिया से हुआ है, तो वो एक डिफरेंट हो जाता है। तो उसमें फिर आपको देखना पड़ता है कि ये आया चेस्ट की जो लंग्स की इन्फेक्शन की वजह से बलगम वाली खांसी आ रही है, या निमोनिया की वजह से आ रही है, या फिर उनकी जो पहले से बीमारी चल रही है उसकी वजह से आ रही है। तो वो हर पेशेंट का उस हिसाब से डिफरेंट ट्रीटमेंट होता है। अगर किसी को खुश खांसी आ रही तो उसके लिए जो इवन के जो कफ सिरप्स हैं वो भी फ़र्क हैं, और अगर किसी को बलगम वाली आ रही तो उसके लिए जो इवन सिरप्स या दवाइयाँ वो भी फ़र्क होती हैं। लेकिन इख्तियात दोनों की मुख्तलिफ होगी ना, तो वो हम घर वाली इख्तियात किस तरह से कर सकते हैं घरेलू तौर पर? इसके अलावा कौन कौन सी रेमेडीज़ हैं जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं? दोनों तरह की खांसी में होंगी तो फ़र्क, बट क्या एक्सप्लेन करते हैं एग्जैक्टली एहतियात या प्रिवेंशन तो डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें सबसे पहले जो आपने शुरुआत में वायरस की या फ्लू की बात की थी ना, उसमें तो एक वैक्सीनेशन नंबर 1 है। हर साल फ्लू वैक्सीन ज़रूर लगवानी चाहिए 6 महीने से, जितने भी बड़े अफराद हैं उन सबको, और ख़ास तौर से जिनको दमा है या कोई भी सांस की बीमारी है या दूसरी कोमॉर्बिड्स हैं, हार्ट डिजीज़ है या वो वैसी क़ुव्वत मुदाफ़त कम है, उनको तो लाजमी हर साल ये अगस्त सितंबर के उसमें आ जाती है मार्केट्स में, तो हर साल फ्लू वैक्सीन लगानी चाहिए। और हर साल लगाना इसलिए ज़रूरी है, एक तो वायरस जो है वो अपना स्ट्रेन बदलता रहता है, दूसरा अपनी किस्म बदलता रहता है, दूसरा ये कि आपके पास जो आपकी उसके अगेंस्ट जो फाइटिंग पावर जो बॉडी में बनती है वो भी एक शॉर्ट लिमिटेड होती हैं, तो हर साल इसे लगवाना ज़रूरी है। एक तो ये हो गया जी प्रिवेंशन रेमेडी। दूसरी जो रेमेडीज़ हैं वही हैं जो कोविड की रेमेडीज़ थी, यानी कि अपने हाथ साफ़ रखने हैं, चीज़ों को सैनिटाइज़ रखना है, चीज़ों को साफ़ सुथरा रखना है। अपना जो हाथ है जब आप वर्क प्लेस में हो कभी भी मुंह में, नाक में, आंखों में नहीं लगाना है, क्योंकि हाथों से ही जरासीम जो है वो जाते हैं। और किसी को अगर खांसी प्रॉब्लम फ्लू का हुआ है तो उसको चाहिए कि वो तो ज़रूर मास्क पहने, बाकियों से दूर रहे, और अगर बुखार वगैरह हो रहा है तो उसको जो है वो वर्क प्लेस पे जाना भी नहीं चाहिए। तो इसके अलावा पर्सनल लेवल पर आपकी जो कुछ चीज़ें जो क़ुव्वत मुदाफ़त अच्छे करने में इंपॉर्टेंट है, एक तो ये कि एडिक्वेट स्लीप होनी चाहिए आपकी, तो 7 to 9 आवर्स की स्लीप इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरी चीज़ हेल्दी डाइट होनी चाहिए आपकी, उसमें हेल्दी डाइट में सब चीज़ें हैं, फल हैं, सब्जियां हैं, ये चीज़ होनी चाहिए। जंक फूड, फैटी जो ज़्यादा ये क्या उसको कहते हैं जो तले हुए चीज़ें हैं जिसमें फ़ैट ज़्यादा है, वो चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। सिगरेट नोशी से मुकम्मल परहेज़ होना चाहिए, क्योंकि सारी जो यूजुअली डिजीज़ हैं वो इसी से ही स्टार्ट होती हैं, आपकी जो लंग की इम्यूनिटी ख़राब करने में, इवन के कोविड और बाकी चीज़ें। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो रेमेडीज़ हैं आप जो कर सकते हैं। अच्छा, अक्सर ये भी कहा जाता है खांसी में या ज़ुकाम में कि जो सिट्रस फूड है, फ्रूट्स एक्चुअली वो इस्तेमाल नहीं करने, इससे ज़रा सिचुएशन जो है वो ख़राब हो सकती है। जैसे अभी माल्टों का सीज़न है तो वो खट्टे होंगे तो वो आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी बढ़ाएंगे, इसकी हकीकत है कोई या बस ये ऐसे ही बात है? अच्छा, विटामिन सी जो है वो वैसे बजाते खुद अच्छा है आपके लिए, और इवन के जिनको रेस्पिरेटरी डिजीज़ हैं उनके लिए भी अच्छा है। लेकिन हाँ, जिन लोगों को दमा है, आस्थमा है, जिनको हम कहते हैं कि यहाँ पे तो आम तौर से एलर्जी ही बोला जाता है, उनको डेफिनेटली जो सिट्रस फ्रूट्स हैं वो तंग कर सकते हैं, प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो उनको हम कहते हैं कि सिट्रस फ्रूट्स अवॉइड करें। जो दमे वाले पेशेंट्स हैं जिनको हमने एलर्जी लेबल किया हुआ है यहाँ पर, तो उनको डेफिनेटली करते हैं। लेकिन ये जो है ना 100% नहीं होता है सब लोगों को इससे। कुछ लोग जो हैं जो दमे के पेशेंट्स भी हैं, इवन वो सिट्रस फ्रूट्स खा लेते हैं, उनको प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन यूजुअली पर्सन टू पर्सन सिचुएशन वेरी करती है। लेकिन यूजुअली दमे के पेशेंट्स और जिनको यहाँ पर पाकिस्तान में एलर्जी बोला जाता है, उन पेशेंट्स में वाकई जो सिट्रस फ्रूट्स हैं वो आपको तंग कर सकते हैं। अच्छा, एक लास्ट सवाल, क्योंकि आलूदगी बहुत ज़्यादा है, कल भी मैं देख रही थी एक हेडलाइन एक जगह चल रही थी कि लाहौर जो है वो आलूदगी में दुनिया के जितने भी शहर हैं उनमें पहला या दूसरा गालिबन नंबर था लाहौर का। सो आपको क्या लगता है पोल्यूशन एक बहुत बड़ी वजह है नज़ला ज़ुकाम खांसी की, जैसे जैसे मौसम तब्दील होता है? बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं, बहुत बड़ी वजह है। तो एक तो ये कि आपको ये कंडूसिव एनवायरनमेंट प्रोवाइड करती है। कंडूसिव एनवायरनमेंट से मुराद है कि साजगार माहौल पैदा कर देती है जरासीम के मल्टीप्लाई करने के लिए। तो दूसरा, आपकी लंग्स की डायरेक्टली क़ुव्वत मुदाफ़त कम, आपकी अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त कम कर देती है। जैसे स्मोकिंग का मैंने बताया ना, वैसे ही ये पोल्यूशन भी समझें कि आप ना चाहते हुए भी सिगरेट पी रहे हैं, जो लाहौर की जो सिचुएशन आपने जिक्र किया है, तो वो उससे आपकी डायरेक्टली क़ुव्वत मुदाफ़त कम है, जरासीम से लड़ने की ताकत कम है। कैन वी प्रोटेक्ट आवरसेल्फ बाय यूजिंग द मास्क? और जी, उसमें जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो हमें देखना चाहिए, और जिन लोगों को पहले से दमा या इस तरह की शिकायत हैं वो 100 से ज़्यादा आपका चला जाता है, 150 से ज़्यादा चला जाता है, फिर ख़ास उनको एहतियात करनी पड़ती है, मास्क पहन के जाना,
बहुत लाजिम हो जाता है। इवन कि अगर आपका एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो बहुत हद से ज़्यादा चला गया तो फिर उसमें तो ये कहा जाता है कि ऐसे अफराद घर में ही रहें, बाहर ना जाएं, खिड़कियाँ वगैरह ना खोलें। घर में एयर प्योरीफायर्स यूज़ करने से डेफिनेटली उसमें फ़र्क पड़ता है। फिर दूसरी एंटीऑक्सीडेंट्स जो आपके शुरू में मैं जिक्र कर चुका हूँ, सब्जियाँ वगैरह, ये ज़्यादा खाने से, अपनी स्लीप बेहतर करने से तो आप बच सकते हैं। बाकी हर साल वही लाइफस्टाइल चेंजेस एंड आई थिंक इम्यूनिटी बूस्टर्स जो हैं, इम्यूनिटी आपकी इस तरीके से भी तो बूस्ट अप होती है ना। आप जिस तरह से कह रहे हैं कि साउंड स्लीप अगर आपकी हो तो चीज़ें बेहतर होंगी, खुराक अगर आपकी अच्छी हो, आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी समहाउ हो, या आप चलें वॉक ही एटलीस्ट कर रहे हो, तो चीज़ें जो है ना वो बेहतर हो सकती हैं। आपकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी तो ऑब्वियसली फिर आप पर उस अंदाज में ये जो नज़ला ज़ुकाम खांसी है ये आपको उस तरह से इफ़ेक्ट नहीं करेगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अब्दुर्रहमान हमारे साथ शो में मौजूद थे। व्यूअर्स, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग।